बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं नाज़रीन? उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज आपकी खिदमत में एक बहुत ही अच्छा और ख़ास वीडियो लेकर मैं आई हूँ। अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना है, कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार भी करना है और मेरे यूट्यूब चैनल पर ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तो आज की जो वीडियो में जो मैं नुस्खा बताने वाली हूँ वो है खांसी और बलगम के लिए और गले की खराश के लिए, जो कि नहायत ही उम्दा और तजर्बे से गुजरा हुआ नुस्खा आज मैं आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा और फ़ायदेमंद नुस्खा है। आप इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी परेशानी ख़त्म हो जाएगी। इसमें जो चीज़ें आपने लेनी है, इसको बताने से पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है, लाइक करना है, इसलिए कि आपको सबसे पहले मेरी वीडियो मिल सके और आप घर बैठे ही अपनी परेशानी को दूर कर सकें। तो सबसे पहले आपने क्या चीज़ें लेनी हैं, आपने शहद का इस्तेमाल करना है। शहद आपका खालिस होना नहायत ज़रूरी है। शहद खालिस होगा तो आपकी ये परेशानी ख़त्म हो सकती है, क्योंकि खालिस चीज़ें आजकल नहीं मिलती, इसलिए इनको ज़रा मुश्किल लगता है कि भी ढूंढना। जब आपको खाली शहद मिल जाए तो उसमें आपने मुलट्ठी का भी इस्तेमाल करना है। वो किस तरह, ये मैं आपको बताती हूँ कि मुलट्ठी का आपने इस्तेमाल किस तरह करना है और ये दवा कैसे तैयार होगी। तो आपने क्या करना है, जड़ मुलट्ठी को लेकर पानी में उबाल लेना है। मुलट्ठी की अगर जड़ मिल जाती है तो बहुत अच्छी बात है। तो ये मुलट्ठी की जो है ये इस तरह की होगी। तो आपने क्या करना है, इस मुलट्ठी को आपने जो है पानी में उबाल लेना है। एक इतना लंबा टुकड़ा आपने ले लेना है और इसको आपने पानी में उबालना है और इसमें चंद कतरे या आपने आधी चम्मच, या पानी उबल जाए आपका अच्छे तरीके से, हल्की आंच पे आपने उबालना है, ज़्यादा तेज़ आंच पे नहीं। जब आपका पानी उबल जाए और रंग इसका अच्छा सा आ जाए इसका मुलट्ठी का पानी के अंदर, तो उसके बाद आपने आधी चम्मच शहद इसमें के अंदर, जो खालिस आपका शहद आपके पास मौजूद है, ये शहद आपने इसके अंदर जो है मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आपने पीना है। आप उसी वक्त देखेंगे आपको फ़ौरन आराम मिलेगा और आपकी ये परेशानी ख़त्म हो जाएगी और आपको जो है सुकून भी मिलेगा। आपका सीना जो जगड़ चुका है, गले की जो ख़राश हो गई है, बहुत ज़्यादा आपको परेशानी है, ये उसी वक्त आपको रिज़ल्ट मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। आप ये सर्दी गर्मी आप ये मेरा नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। दुआ में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह ताला फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।